الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور ہم اور آپ کی تمام عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے وہی معبود برحق ہے اسی کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ دین ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک اچھی زندگی جینے کا سلیقہ بھی سکھلاتا ہے اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی سے ہم کنار ہونے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران قرار پانے کا راستہ بھی دکھلاتا بتلاتا ہے حاضرین جمعہ ہم اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ یہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ آخرت کی کھیتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے تو بھیجنے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری زندگی کو ایک مقصد عطا فرمایا ہے اب ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری یہی ہے کہ ہم اور آپ اس مقصد کو جانیں اس مقصد کو پورا کرنے کا راستہ کیا ہے اسے پہچانیں اور اللہ نے جتنی طاقت دی ہے جتنی استطاعت عطا فرمائی ہے اس مقصد کو پورا کرنے میں ساری اپنی طاقت جھونک دے اپنی ساری محنت لگا دے اس طرح کہ اسی راستے پر محنت کرتے کرتے اسی راستے پر چلتے چلتے
हमारी और आपकी ज़िंदगी का खात्मा हो जाए, हम और आप इस दुनिया से रुखसत हों। तो कुरान में अल्लाह ने फरमाया वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कि तुम्हें मौत हरगिज़ ना आए मगर इस हाल में कि तुम फरमा बरदार हो। यही हमारी और आपकी ज़िंदगी का मकसद है और इसी के लिए हम यहाँ आए हैं। ज़िंदगी मुख्तसर हो के तवील हो, ज़िंदगी चंद सालों की हो के 100 साल से ज़्यादा की हो, इसी मकसद को हम और आपको पूरा करना है। हम जहाँ रहें जैसे रहें यही सबका मकसद है। और यहाँ इस मकसद को पूरा करने की राह में इस दुनिया के अंदर हम और आपको जिन बातों का ख्याल रखना है उनमें से एक बड़ा मसला है अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों को पहचानना। हमारी और आपकी ज़िंदगी में, हमारे और आपकी सुबह शाम में, हमारे और आपके रोज़मर्रा के मुआमलात और मामूलात में अल्लाह तबारक व तआला की कितनी नेमतें मुझको और आपको हासिल हैं, इन नेमतों को पहचान कर इन नेमतों के हक को अदा करने की कोशिश करना, ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। खुतबे मसनूना के बाद मैंने आप हजरात के सामने एक छोटी सी आयत पढ़ी। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने यही बात बयान फरमाई, कहा थुम्मा लतुसअलुन यौमइदिन अनिन नईम, रोजे कियामत जब तुम अल्लाह तबारक व तआला के सामने जाओगे तो तुमसे नेमतों के बारे में पूछा जाने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला की जो जो नेमतें तुम्हें तुम्हारी जिंदगी के अंदर हासिल हैं, जो नेमतें तुम्हें मयस्सर हैं, जिन नेमतों को अल्लाह ताला ने तुम्हें अता फरमाया है, इन नेमतों के बारे में अल्लाह तबारक व तआला तुमसे पूछने वाला है। हमें हिसाब देना है, नेमतों के बारे में सवाल किया जाने वाला है, उसका जवाब देना है। हम और आपको उन नेमतों के जवाब के लिए खुद को तैयार करना है। हमारी और आपकी जिंदगी में आज अल्लाह के फजल व करम से जितनी नेमतों के हम और आप अल्लाह तबारक व तआला के पास शुक्रगुजार बन पा रहे हैं, शायद हमारी जिंदगी में नेमतें उससे कहीं ज्यादा हैं, वो नेमतें जिनको हमने अभी तक पहचाना अभी नहीं है। हाजीन गिरामी, आज मैंने इसीलिए मुनासिब समझा कि आप हजरात और ख्वातीन के सामने इस बुनियादी मसले को वाजह किया जाए कि हम नेमतों को पहचानने वाले मुसलमान बने, इसलिए कि रोज़े क़ियामत जिन बातों के बारे में हमें अल्लाह ताला के पास जवाबदही करनी है उनमें से एक जवाबदही नेमतों के बारे में भी अल्लाह तबारक व ताला के पास करनी है। इसलिए सबसे पहला मरहला हमारे और आपके सामने यही आता है कि हम नेमतों को पहचानें कि हमारी ज़िंदगी में अल्लाह तबारक व ताला की क्या क्या नेमतें हैं। इन नेमतों को पहचाने बगैर इन नेमतों का ना हम हक अदा कर सकते हैं और ना ही कियामत के दिन अल्लाह ताला के पास उनकी जवाबदही करने के काबिल बन पाते। हाजिन गिरामी, अगर कुरान और सुन्नत का मुताला हम और आप करें, कुरान मजीद की आयतों को गौर से पढ़ें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और आपकी सीरत का मुताला करें, तो हम और आपको कुरान और सुन्नत की तालीमात सिखलाती बतलाती हैं कि जिंदगी कुल की कुल नेमतों ही से मालामाल है। आप और मैं अगर पूछें कि मेरी जिंदगी में क्या नेमतें हैं अल्लाह ताला की, तो कुरान मजीद हम और आपको सबसे पहले यह बताता है कि ये जो जिंदगी तुम्हें मिली है, ये जो जिंदगी अल्लाह ताला ने दी है, ये जिंदगी खुद एक नेमत है अल्लाह ताला की। ये तुम्हारी अपनी कोई कमाई नहीं, ये तुम्हारा अपना कोई हक नहीं, ये तुम्हारा अपना कोई ऐसा नहीं है कि तुम अपनी मर्जी से खुद वजूद में आ गए हो। ये तुम्हारा वजूद, ये तुम्हें जो जिंदगी है, जिंदगी का एक एक आता जाता सांस ही अल्लाह तबारक व तआला की नेमत है जो अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें अता किया है। इसलिए सबसे पहले मरहले में इस बात को समझो कि ये जिंदगी अल्लाह ताला की अमानत, ये अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नेमत है। अब जब ये अल्लाह ताला की दी हुई नेमत है तो फिर इसे अल्लाह ताला ही की बंदगी में गुजारने के सिलसिले में कोई शको शुबा नहीं रह जाना चाहिए, कोई तरद्दुद नहीं रह जाना चाहिए। सबसे पहली हकीकत यही है कि ये जो जिंदगी अल्लाह ताला ने दी है ये खुद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। ये तख्लीक जो अल्लाह ने की, ये जो वजूद अल्लाह ने अता फरमाया, ये जो अल्लाह ताला ने हम और आपको सांसें अता की है, हर जाती आती सांस, हर आता जाता सांस, ये अल्लाह तबारक व तआला की नेमत है।
दुनिया की कोई ताकत अल्लाह तबारक व तआला सांस रोक ले तो आपकी सांस को बहाल नहीं कर सकता। और अगर अल्लाह तबारक व तआला आपको जिंदा रखना चाहे, आदमी बसा औकात घंटों मलबे में दबे रहकर वहां से भी जिंदा निकल आता है, जहां हवा के पहुंचने का इम्कान नजर नहीं आता वहां से इंसान जिंदा निकल आता है। जिंदगी सबसे पहले अल्लाह ताला की नेमत है, इसलिए अपनी जिंदगी को खुद एक नेमत समझो, जिंदगी को खुद एक नेमत समझो। ये इस्लामी शरीयत की पहली तालीम है कि तुम्हारी जिंदगी अल्लाह ताला की एक नेमत है, इस नेमत को सबसे पहले पहचानो। अब जिंदगी के बाद इंसान की अपनी सुबह शाम में, इंसान के अपने मुआमलात और मामूलात में, इंसान की अपनी जिंदगी की सारी चीजों में इंसान को अल्लाह ताला ने कितनी नेमतों से माला माल फरमाया है, आप यकीन करें इंसान का वजूद सर ता पा अल्लाह ताला की नेमतों ही नेमतों में डूबा हुआ है। हर इंसान अल्लाह की नेमतों में जी रहा है, वो बीमार है, वो परेशान है, वो लोगों का सताया हुआ है, वो दुनिया की तरफ से मजलूम है, वो दुनिया की तरफ से किसी भी किस्म के मसाइल से दो चार है, फिर भी वो अल्लाह ताला की नेमतों ही में जी रहा है। अल्लाह ताला की नेमतें इंसान को हर पल हासिल हैं। ये इंसान को जो गिजा मयसर है, ये इंसान के सर पे जो छत मयसर है, ये जो लिबास इंसान को अता किया है, ये जो पानी जो हम और आपको मिलता है, इस जमीन से उगने वाले अनाज की बात करें, आसमान से बरसती बारिशों की बात करें, दुनिया की हर चीज अल्लाह ताला की नेमत है जो अल्लाह ताला ने इंसान को अता फरमाई। अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसे बनाया कि वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को मोहतरम बनाया और ऐसे हमने बनाया कि वफ़द्दलना अला कथीरिन मिम्मन खलकना तफ़दीला, कि मखलूकात में से बहुत सारी मखलूकात से अफजल अल्लाह ताला ने बनाया। और अल्लाह ने बनाया भी, लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम, इंसान को अल्लाह तबारक व ताला ने बड़ी अच्छी बनावट अता फरमाई है। आप अगर देखना चाहें सारी जिंदगी नेमतों ही नेमतों में डूबी हुई, हर मामला हमारा अल्लाह ताला की नेमतों ही का मामला है। मैं आपको बताऊं, ताबीईन में से सिगारे ताबीईन में से एक जलीलुल कद्र ताबीई हैं, हजरत यूनुस इब्ने उबैद रहमतुल्लाह अलैह। इनके सामने एक इंसान आया, परेशान हाल इंसान था, आकर उसने अपनी परेशानियों का तज़किरा किया, सुनाया कि मेरे साथ ये परेशानी है, मेरे साथ वो परेशानी है, और उसकी शिकायतें अपनी जगह बजा थी। वाकई वो परेशान, उसकी जिंदगी में जो मसाइल थे वही मसाइल सुना रहा है। लेकिन यूनुस इब्ने उबैद ने एक बात महसूस की कि इस इंसान को अपनी महरूमियों का जितना एहसास है, अपनी नेमतों का उतना एहसास नहीं। और ये आज के इंसान की भी सच्चाई, हमारी और आपकी जिंदगी की भी सच्चाई है। हमें एहसास है कि हमें परेशानी क्या, तकलीफ क्या है, कहां नुकसान हो रहा है, किस किस परेशानी से हम गुजर रहे हैं, हमको भी उसका पूरा एहसास है। लेकिन इस एहसास महरूमी ने हम और आपको अल्लाह ताला की नेमतों को पहचानने के एहसास से महरूम कर दिया है। यूनुस इब्ने उबैद रहमतुल्लाह अलैह ने वही महसूस किया कि ये आदमी हिरमाने नेमत या नेमत से महरूमी के एहसास में तो डूबा है, लेकिन इसे दूसरी नेमतों का एहसास नहीं है। उन्होंने उससे पूछा कि अच्छा एक काम करो, तुम्हारी सारी परेशानियों का हल निकालने के लिए मैं एक रास्ता तुम्हें सुझाता हूं, और वह रास्ता यह है कि काम करो, मैं तुम्हें 1,00,000 दिरहम दे दूंगा, 1,00,000 दिरहम दे दूंगा, तुम्हें काम करो अपना एक पैर मुझे दे दो, अपना एक पैर निकाल के मुझे दे दो, 1,00,000 दिरहम दूंगा, इस 1,00,000 दिरहम से तुम्हारे सारे मसाइल सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। उस इंसान ने कहा कि नहीं, ये तो नहीं हो सकता, मैं अपना पैर देकर नहीं ले सकता। अच्छा ठीक है, चलो कोई बात नहीं, 1,00,000 दिरहम और दे देता हूं, चलो 1,00,000 दिरहम लेकर पैर नहीं एक हाथ दे दो, एक हाथ से तो काम चल सकता है तुम्हारा। कहा नहीं, वो भी नहीं देख से दे सकता। कहा ठीक है, काम करो अपनी एक आंख दे दो। कहा नहीं, वो भी नहीं हो सकता। यूनुस इब्ने उबैद रहमतुल्लाह अलैह ने जिस्मानी जाहिरी इनामात नेमतों का तज़किरा करने के बाद हर सवाल के जवाब में उस बंदे ने इनकार किया, और हम भी इनकार ही करेंगे, हम भी वही इनकार करेंगे। तो यूनुस इब्ने उबैद ने जो बात कही वो आज हमारी और आपकी जिंदगी में याद होनी चाहिए, और जिंदगी के हर पल हमारी नजरों के सामने रहनी चाहिए। उन्होंने कहा
अल्लाह के बंदे, लाखों करोड़ों की नेमत से माला माल हो, फिर भी अपनी महरूमियों का एहसास है, अपनी नेमतों का तुम्हें अंदाजा नहीं। आज हमारी और आपकी जिंदगी की सच्चाई यही है कि हम अपनी महरूमियों को याद रखते हैं, हमारी जिंदगी के अंदर मसाइल का हमें एहसास है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों को पहचानने और उन नेमतों को पहचान कर उनका हक अदा करने की फिक्र हमारी जिंदगी में नजर नहीं आती। हाजी ने गिरामी, जिंदगी की ये दूसरी बड़ी सच्चाई याद रखें कि जिंदगी में अल्लाह ताला ने हर इंसान को माला माल रखा, हर इंसान को माला माल रखा है। हां, ये दुनिया दारुल इम्तिहान है, ये इम्तिहान की जगह है, ये इम्तिहान का मुकाम है, तो कभी कभार अल्लाह ताला कुछ बंदों से कुछ नेमतें छीन लेते हैं। कभी किसी को फकीर बना दिया, कभी किसी इंसान को बीमार कर दिया, कभी किसी इंसान को माजूर कर दिया, कभी किसी इंसान का कोई करीबी रिश्तेदार मुताल्लिक कोई छीन लिया, जान माल वगैरह का नुकसान अल्लाह ने कर दिया। ये दुनिया इम्तिहान की जगह है, इम्तिहान होता रहता है ऐसे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों में हर इंसान डूबा हुआ है और बड़ी गहराई तक उतरा हुआ है। इन नेमतों को पहचानने की फिक्र हम और आपको करनी चाहिए। हाजी ने गिरामी, इस अंदाज से अगर सोच कर देखें, इस अंदाज से अगर सोच कर देखें तो पता ये चलता है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये जो कहा, अल्लाह ने फरमाया وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, अगर तुम अल्लाह ताला की नेमतों को गिनना चाहो, शुमार करना चाहो, ला तुहसूहा, तुम उसे गिन नहीं सकते, तुम उसे शुमार कर नहीं सकते, तुम खुद हिसाब नहीं लगा सकते कि कितनी नेमतों में तुम जी रहे हो। इस सच्चाई का खुद हमें एतराफ होगा। आप सोच ले, एक सुबह से शाम तक अल्लाह की कितनी नेमतें, कितने इनामात मुझ पर और आप पर हो रहे हैं, तो हमें महसूस होगा कहां नेमतों का ये पहाड़ और कहां हमारी और आपकी बंदगी की छोटी छोटी कोशिशें, कहां अल्लाह ताला के इतने बेशुमार इनामात और कहां हमारी छोटी छोटी इबादतें और छोटी छोटी रियाजतें। इंसान खुद ब खुद महसूस कर सकता है कि बड़ी नेमतें अल्लाह ताला ने की हैं और इन नेमतों की जवाबदही के लिए मुझे तैयार होना है, इन नेमतों का हिसाब देने के लिए मुझे तैयार होना है। इंसान खुद ब खुद इस हकीकत को पहचान सकता है, इस हकीकत का इदराक कर सकता है। हाजी ने गिरामी, आज के इस खिताब में सबसे पहली बात जो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं वो यही है कि इस हकीकत को जिंदगी में याद रखो कि आप जहां हैं, जैसे हैं, जितने मसाइल से दो चार हैं या मसाइल से आजाद हैं, अल्लाह ने महफूज रखा है, हर हाल में अल्लाह ताला की इतनी नेमतों में आप जी रहे हैं कि इन नेमतों को पहचान कर उसका हक अदा हो जाए तो इससे बड़ी कामयाबी की कोई जमानत हमारी और आपकी नहीं हो सकती। हाजी ने गिरामी, यह पहली बात है जो हम और आपको याद रखनी चाहिए। दूसरी बात, इन नेमतों के बारे में आपको यह याद रखनी चाहिए कि आपकी जिंदगी में आपको और मुझको जो कुछ हासिल है, अल्लाह ने बहुत दिया हम सबको, किसी को माल दिया है, किसी को मुकाम दिया है, किसी को वजाहत अता की, किसी को इल्म अता किया, किसी को खूबसूरती अता की, किसी को अल्लाह ने अच्छी शख्सियत अता की, किसी को अच्छा नाम दिया, समाज में इज्जत अल्लाह ताला ने दी, किसी को अल्लाह ताला ने दुनिया वालों का महबूब बनाया, हजार नेमतें अल्लाह ताला ने दी। जो भी अल्लाह ताला ने दिया है, एक हकीकत यह भी याद रखना कि इसमें चाहे हमने कोई सबब इख्तियार किया हो कि ना किया हो, हमने मेहनत की हो कि ना की हो, हमारी मेहनत के बावजूद वो नेमत फिर भी अल्लाह ही की दी हुई है। अक्सर व बेशतर इंसान इस मामले में धोखे का शिकार होता है। वो माल मेहनत करके कमाता है, सुबह निकलता है अंधेरे में, घर लौटता है तो रात हो जाती है। इंसान सुबह से शाम तक मेहनत करता है और मेहनत के बाद अल्लाह तबारक व तआला उसे नवाजता है। इंसान कहीं ना कहीं इस धोखे का शिकार हो जाता है कि ये मेरी मेहनत की कमाई है। हाँ, ये आपकी मेहनत की कमाई, लेकिन अल्लाह ताला की इनाम का इनाम है, अल्लाह ताला की नेमत है वो भी। आपने मेहनत की, आपकी तरह दूसरा भी मेहनत करता है। क्या इस दुनिया में सारी मेहनत करने वालों को बराबर मिल जाता है? हर मेहनत करने वाले को कामयाबी मिल जाती, हर मेहनत करने वाला तरक्की कर जाता है? दुनिया की यह सच्चाई है कि हम देखते हैं हम जैसे, हमसे ज्यादा बासलाहियत, हमसे ज्यादा महारत रखने वाले, हमसे ज्यादा काबिलियत रखने वाले और बसा औकात हमसे बढ़कर मेहनत करने वाले लोग होते हैं, लेकिन जो अल्लाह ने हमें अता किया होता है दूसरों को नहीं दिया होता। इस हकीकत को अगर इंसान पहचान ले तो यह समझना जरा बराबर मुश्किल ना होगा
कि सारी मेहनतों के बावजूद जो कुछ हमें हासिल हुआ है वो महज हमारी मेहनत का नतीजा नहीं है। अल्लाह ने दुनिया को दारुल असबाब बनाकर मेहनत करने का हुक्म दिया है, हम मेहनत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हर चीज उसी की आता है, उसी की देन है, उसी की नवाजिश है। उसने दिया है तो हम माला माल है, वो न दे तो दुनिया की कोई ताकत हम और आपको नहीं दे सकती। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेमतों के सिलसिले में, दुनिया के सारे मुआमलात के सिलसिले में इस हकीकत को अपनी दुआ में याद दिलाया करते थे। कहते थे, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैत, ऐ अल्लाह ताला तू अगर दे तो दुनिया में कोई रोकने वाला नहीं, वला मुअतिअ लिमा मनअत, अगर तू रोक ले तो कोई देने वाला नहीं, वला यनफउ दल जद्दी मिन कल जद्दो, कोई आदमी कितने ही खुशनसीब अपने आप को समझता हो महज उसके नसीब से उसे कुछ नहीं मिलता है, वो तो तू देता है तो मिलता है। सुभान अल्लाह, ये इतनी बड़ी सच्चाई है, ये इतनी बड़ी हकीकत है कि हम अपनी आंखों से मुशाहदा भी कर रहे हैं और वहीं कुरान और सुन्नत हमें बतला रहे हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिन अल्लाह, अल्लाह के बंदो जो भी नेमत तुम्हें हासिल है फमिन अल्लाह, वो नेमत अल्लाह ही की तरफ से, वो नेमत अल्लाह ताला ही की तरफ से है। इसलिए भाइयों, जिंदगी के अंदर जो कुछ तुम्हें हासिल है, चाहे तुम दुनिया के जहीन तरीन इंसान हो, दुनिया के बासलाहियत तरीन इंसान हो, दुनिया के सबसे काबिल इंसान हो, दुनिया के अंदर सबसे मेहनती इंसान हो, दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा बेहतर सिस्टम के साथ चलने वाले इंसान हो, दुनिया में सबसे बेहतर अंदाज में तिजारत करने वाले हो, दुनियावी असबाब को सबसे अच्छे अंदाज में इस्तेमाल करने वाले बरतने वाले हो, इस हकीकत को याद रखना, ये सारे असबाब बहरहाल मुसब्बिबुल असबाब से जुड़े हुए हैं। तुम्हारे असबाब को नतीजे से जोड़ने वाला, तुम्हारे असबाब को कामयाबी से हमकिनार करने वाला, तुम्हारे असबाब को कामयाबी से हमकिनार करने वाला वो रब्बे जुलजलाल है, वो अल्लाह तबारक व ताला है, वो देता है तो मिलता है, वो न दे तो कुछ नहीं मिलेगा, तुम्हारी मेहनतें बेकार हो जाएंगी। आप खुद अपनी जिंदगी में देखते हैं, आज जिस उसूल को अपनाकर आज कमाया है, कल उसी उसूल को अपनाकर कल आप गंवाते भी हैं। आज आपने जिस दुकान पर बैठ के 1 लाख रुपया कमाया है, कल उसी दुकान पर उसी महारत बल्कि साबिका तजर्बे के साथ लाख रुपया आप गंवाते भी हैं। यह आपको सुझाने समझाने के लिए काफी है कि तुम्हारी मेहनतें मेहनतें हैं, देने वाला तो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है। वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिन अल्लाह, जो भी नेमत तुम्हें हासिल है वो अल्लाह ताला ही की तरफ से, इसलिए नेमतों को पहचान कर इनका हक अदा करने वाले बनो। हाजीन गिरामी, मैं और आप इस बात को याद रखें, नेमतों को पहचानना और नेमतों का हक अदा करने की फिक्र करना ये हमारी जिम्मेदारी है। भाइयों, नेमतों के सिलसिले में जो हुकूक हम पर वाजिब होते हैं बहुत सारे हैं, आज सिर्फ मैं नेमतों को याद दिलाने की बात कर रहा हूं, सिर्फ नेमतों को याद दिलाने की बात कर रहा हूं, वरना नेमत को पहचानना, नेमत को पहचानने के बाद उसका एतराफ करना, एतराफ दिल से करना, एतराफ जबान से करना, नेमत देने वाले की तारीफ करके और उससे आगे बढ़कर उस नेमत का सही इस्तेमाल करना, यह नेमत का हक अदा करना है। उस नेमत को पहचानना, दिल से तस्लीम करना, जबान से इकरार करना और उस नेमत का सही इस्तेमाल करना, यह इस नेमत के हक अदा करने का सही तरीका है। कितनी नेमतें आंख दी है उसका सही इस्तेमाल करो, हाथ पैर अल्लाह ने दिए सही इस्तेमाल करो, जबान दी है सही इस्तेमाल करो, अल्लाह ने सलाहियतें दी हैं सही इस्तेमाल करो, माल दिया है सही इस्तेमाल करो, अल्लाह ताला ने ताल्लुकात की शक्ल में नेमत दी है बेहतर अंदाज से उनका इस्तेमाल करो, अल्लाह ताला ने समझ बूझ अता की है सही इस्तेमाल करो। दुनिया के अंदर हर नेमत का सही इस्तेमाल करने का सलीका आ जाए, यह हमारी और आपकी जिंदगी में नेमतों का हक अदा करने का मुख्तसर तरीन रास्ता है। हाजिन गिरामी, जो नेमतें अल्लाह ताला ने अता फरमाई हैं, उन नेमतों में से सबसे अजीम नेमत है वो नेमत इस्लाम है। नेमत इस्लाम है, ये इस्लाम की दौलत जो अल्लाह ताला ने अता की है, ये जो दीन की दौलत अल्लाह ताला ने अता की है, ये अल्लाह ताला की नेमतों का इत्माम है, ये नेमतों का कमाल है, ये नेमतों में सबसे ज्यादा आला दर्जे की नेमत है, ये इंसान को दुनिया में जो नेमतें मिलती हैं उसकी तकमील ये इस्लाम है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती,
आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया और इस तरह मैंने अपनी नेमत को तुम पर पूरा कर दिया। इस्लाम नसीब हुआ है, अल्लाह तबारक व तआला की नेमतें तुम पर पूरी हो रही। ये इस्लाम सबसे बड़ी दौलत है भाइयों। ये इस्लाम इस दुनिया को बामकसद बनाता है। ये इस्लाम इस दुनिया में सबसे अच्छी जिंदगी जीने का सलीका सिखलाता है। ये इस्लाम एक इंसान को मिसाली इंसान बनाता है। ये इस्लाम इंसान को महज़ब बनाता है। ये इस्लाम इंसान को दूसरों के हक में मुफीद बनाता है। ये इस्लाम इंसान को दूसरों को हक में नुकसान पहुंचाने वाला इंसान बनने से बचने की तलकीन करता है। ये इस्लाम इंसान को इस दुनिया का सबसे अच्छा और मिसाली किरदार बनाता है। इस दुनिया का सबसे कामयाब इंसान बनाने की जमानत बनता है। इस्लाम इस दुनिया के अंदर आपको सबसे अच्छा बनाने का मुख्तसर और आसान रास्ता भी है और इन सबसे आगे बढ़कर आखिरत में कामयाबी का सबसे सही और अकेला रास्ता। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, ये इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला का वो दीन है जो अल्लाह ताला के पास काबिल कबूल बनने वाला अकेला रास्ता है। यही इस्लाम आपको कामयाब करेगा। जो आदमी इस्लाम के बजाय कोई और दीन लेकर जाए, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ, रोज़े क़ियामत इस्लाम के अलावा कोई और दीन लेकर जाए, इस्लाम के आ जाने के बाद इस्लाम के अलावा कोई और मजहब लेकर जाए, अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं होता। इसलिए हाजरीन गिरामी, इस्लाम हम और आपको सिखाता है कि अपने दीन की कदर करो, अपनी दीन को अपनी नेमत समझो, इसका सौदा न करो, इसके अहकाम के मामले में समझौता न करो। दुनिया के वक्ती फायदे, दुनिया के वक्ती मनफात, दुनिया की वक्ती जरूरतें, दुनिया का वक्ती ऐशो आराम, दुनिया की वक्ती ख्वाहिशें, दुनिया के अगराज व मकासिद, दुनिया के वक्ती नफा की खातिर दीन का सौदा ना करो कि ये सबसे बड़ी नेमत है। दुनिया में कभी भी इंसान खरीदो फरोख्त करता है, लेन देन करता है तो इंसान क्यों करता है? वो चाहता यह है कि जो चीज ले रहा है उससे ज्यादा उसे फायदा होना चाहिए। पैसा देकर कोई चीज खरीदता है तो इसलिए कि पैसे के मुकाबले में दूसरी चीज की उसकी नजर में ज्यादा अहमियत है। इस्लाम यह बताता है कि इस्लाम तुम्हारी सबसे बड़ी नेमत है, सबसे बड़ी दौलत है, सबसे बड़ी अल्लाह ताला की दी हुई नेमत है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि इस नेमत को देकर दुनिया की कोई नेमत तुम खरीद करने वाली बेवकूफी नहीं करोगे। अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, क्या तुम आला चीज देकर, खैर बेहतर चीज देकर अदना चीज लेना चाहते हो, कमतर दर्जे की चीज लेना चाहते हो? इस्लाम की कदर करो, इस्लाम की हिफाजत करो, अपने दीन की हिफाजत करो और अपने दीन के सिलसिले में फिक्रमंद हमेशा बनकर रहो। हाजिर गिरामी, इसी हवाले से एक बड़ी अहम बात आज इस खुतबे के इख्तिताब में आपके सामने कहना चाहता हूं। यह दीन अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हम और आपको अता फरमाया, लेकिन अल्लाह के ताला का फैसला यह भी था कि अल्लाह के नबी अल्लाह ताला के आखिरी नबी और आखिरी रसूल होंगे। आपके बाद कोई नबी इस दुनिया में नहीं आएगा, आपके बाद कोई रसूल इस दुनिया के अंदर नहीं आएगा। अल्लाह ताला ने दो बड़े इंतजाम फरमाए, नबूवत का सिलसिला अल्लाह ने खत्म कर दिया, उसके बाद अल्लाह ताला ने दो इंतजाम फरमाए। एक इंतजाम अल्लाह ने यह फरमाया कि इस कुरान को अल्लाह ताला ने महफूज कर दिया, कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हम इस कुरान की हिफाजत का जिम्मा ले रहे हैं, अल्लाह ताला ने अपने जिम्मे ले लिया। अब दुनिया की कोई ताकत इस कुरान का कुछ बिगाड़ नहीं सकती, कोशिशें सब करेंगे, ऐसा नहीं कि कोशिशें नहीं करेंगे, हजारों लोगों ने कोशिशें की, हर जमाने में लोग कोशिश करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से ये जमानत है, ये अल्लाह ताला की तरफ से जमानत है कि ये दीन महफूज रहेगा, अल्लाह ताला इस कुरान की हिफाजत फरमाएगा। एक पहला इंतजाम ये कि अल्लाह ताला ने अपने जिम्मे इसकी हिफाजत ले ली है। ये बात हम और आपको याद रखनी चाहिए कि ये भी अल्लाह की बड़ी नेमत है। पिछली उम्मतों को भी अल्लाह ताला ने आसमानी किताबें अता की, लेकिन उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद ना ली, उम्मत के ऊपर छोड़ दी। उन कौमों ने अपने दीन को जाये कर दिया, बर्बाद कर दिया, लेकिन अल्लाह ताला ने इस उम्मत पर यह इनाम किया, यह नेमत अता की कि उसका यह कुरान हमेशा के लिए महफूज है। यह दीन अल्लाह ताला ने हिफाजत की जिम्मा ले लिया है। लोग उसमें ऊंच नीच करते रहेंगे, लेकिन अल्लाह ताला हिफाजत करेगा। एक बात इंतजाम की यह हुई, और दूसरा इंतजाम यह किया अल्लाह ताला ने
कि अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत का सिलसिला तो खत्म कर दिया, लेकिन जिस तरह कुरान के साथ नबी को साहेब कुरान बनाकर भेजा, मुफस्सिर कुरान बनाकर भेजा, नबी को कुरान के साथ हदीस बताने वाला बनाकर भेजा, नबी के बाद अल्लाह ताला ने इस उम्मत पर उलमा के जरिए एहसान फरमाया। अल्लाह की अजीम नेमतों में से एक नेमत ये उलमा है। उम्मत के उलमा अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। आज आप ये बात याद रखना, आज आप ये बात याद रखना, उम्मत के उलमा अल्लाह ताला का एहसान है। नबूवत का सिलसिला खत्म हो गया, लेकिन अल्लाह के नबी ने जाने से पहले बता दिया, इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं। जिस तरह नबी के दौर में नबी से जुड़कर लोग दीन से जुड़ते हैं, इसी तरह नबी के जमाने के बाद ये उलमा दीन और उम्मत के दरमियान वास्ते का काम करेंगे। ये दीन समझाएंगे, दीन पढ़ाएंगे, दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी अदा करेंगे। ये तौहीद और शिर्क का फर्क बताएंगे, बिदअत और सुन्नत का फर्क बताएंगे, ये तुम्हें नेकी और गुनाह का फर्क बताएंगे, नेकी पे चलने वाले रास्ते कौन से हैं वो बताएंगे, किन चीजों से नेकी की राह पर चलने में मदद मिलेगी ये बताएंगे, बुराई क्या है ये समझाएंगे, बुराई से कैसे बचा जाता है वो बतलाएंगे, ये तुम्हारी रहनुमाई करेंगे। सुभानअल्लाह, अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने एक मुख्तसर जुमले के अंदर उलमा का मुकाम और इंसानी जिंदगी में उलमा की हैसियत क्या है उसको वाजे कर दिया। वो कहते हैं कि उलमा की हैसियत आसमान के सितारों की तरह है। पुराने जमाने में जब लोग रास्तों में सफर किया करते थे, अंधेरे रास्तों में सितारों को देखकर रास्ता मुतय्यन करते थे कि हमारी मंजिल दाएं है कि बाएं है, उनको उनकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए अल्लाह ताला ने आसमान के सितारे मुकर्रर किए। वअलामात वबिन्नज्महुम यहतदून, कि ये लोग सितारों को देखकर अपना रास्ता मालूम करते हैं। ये इल्मे नुजूम की बात नहीं हो रही, ये जो किस्मत मालूम करने की बात है वो नहीं है, ये सितारों के जरिए सितारों की चाल देखकर अपनी किस्मत मालूम करने की बात नहीं हो रही, बल्कि रात के अंधेरे में जब सहराओं में इंसान चला करता था, जब रास्ते नहीं हुआ करते थे, लोग सितारों को देखकर रास्ते मालूम करते थे। इब्ने कय्यिम ने लिखा है कि उलमा आसमान के सितारे हैं, कि जिस तरह मुसाफिर सहराओं में भटकने के से बचने के लिए इन सितारों का सहारा और मदद लेता है, इन उलमा के जरिए दीन की राह में भटकने से बचने के लिए इंसान मदद लेता है। और आगे लिखते हैं, कहते हैं, इंसान की जिंदगी में उलमा की जरूरत उसकी अपनी जिंदगी में खाने पीने की जरूरत से ज्यादा है। एक इंसान खाने पीने का जितना जरूरतमंद हाजतमंद है, उसकी जिंदगी में उलमा का असर या उलमा का किरदार उससे ज्यादा अहम है। इसलिए कि आपका खाना पीना आपके जिस्म को जिंदा रखता है, उलमा के जरिए मिलने वाला सही इल्म आपके दीन और ईमान को जिंदा रखता है। इल्म अगर आपका अगर साथ रहे, आपको रहनुमाई मिलती है। खाना पीना ना मिले, वक्ती मौत, इस दुनिया की मौत आपको आती है। सही इल्म अगर आपको ना मिले तो आपकी ईमान की मौत होती है, आप ईमान से महरूम हो जाते हैं, और ईमान से महरूम होने के बाद ये दुनिया भी इंसान की बर्बाद होती है और आखिरत भी बर्बाद होती है। आज भाइयों, हम और आप कोरोना के इस मरज में जो मुसीबतें देख रहे हैं, जो आजमाइशें देख रहे हैं, उनमें से एक अजीम तरीन मुसीबत यह है कि उम्मत के जलील उल कद्र उलमा सूखे पेड़ के पत्तों की तरह एक के बाद एक इस दुनिया से उठाए जा रहे हैं। ये जो नेमत अल्लाह ताला की थी, उलमा की शक्ल में जो नेमत हम और आपको हासिल थी, आज ये नेमत हम और आपसे दूर हो रही है। बिला मुबालगा सैकड़ों उलमा महज इस एक साल डेढ़ साल के दौरानिए में चले गए, और ऐसे उलमा रुखसत हुए हैं जो मर जाते, जो इमामत के दर्जे में थे, जो उम्मत की कियादत करते थे, वो उलमा जो खुद उलमा की रहनुमाई रहबरी करने वाले थे, ऐसे उलमा इस दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, तो ये नेमत हम और आप से छिन रही है या नेमत जा रही है, इसका एहसास हम और आपको होना चाहिए, इसका एहसास हम और आपको होना चाहिए कि ये क्यों हो रहा है। भाइयों, ये जो नेमतें आने के बाद छिन जाती हैं, कई असबाब हो सकते हैं। कई मरतबा अल्लाह तबारक व तआला नेमतों को छीनता है इसलिए कि आपको आजमाना चाहता है कि आप इस नेमत को रहते हुए नहीं पहचान सके, तो नेमत के जाने के बाद पहचान पाते हैं कि नहीं पहचान पाते, आप इल्म और उलमा के मुकाम को पहचान पाते हैं कि नहीं, ये अल्लाह तबारक व तआला आपको आजमाना चाहता है। और कई मरतबा आजमाइश के बजाय नेमतें हमारी इसलिए छीनते हैं कि हमारे गुनाह बहुत ज्यादा हो जाते हैं,
गुनाहों की कसरत इंसान को नेमतों से महरूम कर देती है। और ये मौका भी है कि हम इसलिए भी तौबा करें कि अल्लाह हमें माफ फरमाए और ऐसी जिंदगी कभी ना दिखलाए जब हम सही दीनी रहनुमाई करने वाले उलमा से महरूम हो जाए। अल्लाह वो वक्त ना लाए जब सही दीनी रहनुमाई करने वाले उलमा से ये उम्मत महरूम हो जाए, इसलिए कि वो कयामत की निशानी होगी, इसलिए कि वो बुरे लोगों की निशानी होगी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब कयामत करीब होगी अल्लाह तबारक व तआला उलमा को उठा लेगा और फिर उसके बाद इल्म के नाम पर, दीन के नाम पर जाहिल लोग उम्मत के इमाम बन जाएंगे, फिर वो भी फतवा देंगे लेकिन उनका फतवा गुमराही पर मबनी होगा, बगैर इल्म के फतवा देने वाले होंगे। और यही सूरत हाल होगी अगर उम्मत के मुस्तनद और मोतबर उलमा इस दुनिया से रुखसत हो जाए। अरे गैरे नत्थु खैरे अगर इस मुकाम पर आने लगे तो इसका मतलब कहीं ये कयामत की निशानी तो नहीं। इसलिए तौबा व इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर तलब करो कि अल्लाह ताला उलमा की सरपरस्ती से हमें महरूम न करना। तेरा दीन है, ये दीन इन उलमा ने हम और आपको सिखाया है, हम इन उलमा के जरूरतमंद हैं अपनी जिंदगी में। अल्लाह से गिड़गिड़ा कर अपने गुनाहों की तौबा करो। और तीसरी वजह भाइयों, नेमत के छीनने की सबसे बड़ी वजह होती है नेमत की नाकदरी, नेमत की नाशुकरी, नेमत का सही इस्तेमाल ना करना। तो एक मौका यह भी है कि मुहासबा करो कि क्या हमारे समाज, हमारे मुआशरे में, खुद हमारी इंफिरादी जिंदगी में उलमा को हमने वो मुकाम दिया है जो मुकाम कुरान और सुन्नत ने दिया है। याद रखो अल्लाह तबारक व तआला अपनी नेमतों को ऐसे जाए होते देखता नहीं। जब बंदे नेमतों की नाकदरी करते हैं अल्लाह ताला की तरफ से यह पैगाम आता है जब तुम्हारी जरूरत के लिए दी गई नेमत की तुम्हारे पास कदर नहीं, मेरी नेमत तुम्हारे पास रखकर मैं उसकी नाकदरी नहीं करूंगा, अल्लाह ताला नेमत हटा लेता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वक्त के ये बड़े उलमा थे और हैं, ऐसा ना हो कि इनकी नाकदरी की गई हो उसकी वजह से हम और आप से ये छीन लिए गए। भाइयों आज का दौर फितनों का दौर है, हर ऐरा गैरा नत्थू खैरा आलिम बना हुआ है, मुफ्ती बना हुआ है, दीन के नाम पे बोलने वाला बना हुआ है। वो जिनको अरबी जबान नहीं आती, कुरान अरबी जबान में है, हदीस अरबी जबान में है और दुनिया की हर जबान का तर्जमा, चाहे वो कुरान का तर्जमा हो या अहादीस का तर्जमा हो, कुरान और सुन्नत के माने को कमा हक्कहू नहीं बयान कर सकता। कुरान और सुन्नत को के हकीकी माने और मफहूम को, उसकी गहराई को किसी दूसरी जबान में कमा हक्कहू बयान नहीं किया जा सकता। इसलिए जो आदमी अरबी जबान से भी नाबलद हो, अरबी जबान भी नहीं जानता हो, वह आदमी कभी आलिम नहीं बन सकता और आलिम की जिम्मेदारी निभा नहीं सकता। आज उम्मत के लिए बड़ा मसला है, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो लोग जो ज्यादा अच्छे अंदाज में प्रेजेंटेशन पे मेहनत करते हैं, दिखावा बड़ा अच्छा है, जाहिरी तौर पर बहुत ज्यादा अट्रैक्शन है, इन सब चीजों ने कहीं हमें हकीकी उलमा से काट तो नहीं दिया, हकीकी उलमा से हम दूर तो नहीं हो गए कि जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने ये देख करके बड़े उलमा की जब कदर नहीं तो बड़े उलमा इस उम्मत से उठा रहा है। भाइयों ये सूरत हाल हम और आपको याद दिलाती है कि अल्लाह की नेमतों को पहचानो और इन नेमतों का हक अदा करने की कोशिश करो। जिंदगी में याद रखो इस्लाम सबसे बड़ी नेमत है, तो इस्लाम से जुड़े रहने की राह में उलमा सबसे बड़ा वसीला और सबसे बड़ा जरिया। उलमा दीन नहीं है लेकिन दीन सिखाने वाले हैं, दीन बतलाने वाले। उलमा की कही हुई बात उनकी अपनी बात दीन नहीं है लेकिन उलमा अल्लाह उसके रसूल की बात बताते हैं। इसलिए गैर आलिम आलिम की जगह नहीं आ सकता और कयामत तक यह कभी नहीं हो सकता कि उम्मत उलमा से बेनियाज हो जाए, कयामत तक यह कभी नहीं हो सकता कि उम्मत उलमा से बेनियाज हो जाए। इसलिए आज आपको यह दावत देना चाहता हूं कि भाइयों अपनी उम्मत के उलमा की कदर करो, उस नेमत का शुक्र अदा करो, उस नेमत का सही इस्तेमाल करो। देखो ये आज तुम्हारे दरमियान चलते फिरते नजर आते हैं, अचानक कल सुबह तुम्हें खबर मिलेगी कोई चला गया, कोई आपके दरमियान था, आपकी सफों में था, आपके दरमियान से उठा लिया गया। वो दिन आने से पहले उनकी कदर करो। और ये कदर कहां से शुरू होती है? आपके अपनी बस्ती के इमाम से शुरू करो, आपके अपनी मस्जिद के इमाम से शुरुआत करो, आपके अपने पड़ोस मोहल्ले के जो अइम्मा हैं, कुरान के हुफाज हैं, जो दीन पढ़ने वाले हैं, तलबा हैं, उलमा हैं। सलाहियतों में फर्क अल्लाह ने जरूर रखा है लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला ने इल्म सबको दिया है। सबकी कदर करना सीखो, सबका एहतराम भी करो और दीन के मामलात में
जब अल्लाह ताला ने उनको मुकाम दे दिया है, तुम अपने आप को उनके बराबर ना बनाओ। आज तो वो दौर है उलमा की बराबरी तो दूर, उलमा से आगे बढ़ने की लोग बात करते हैं। सुभान अल्लाह, कुरान मजीद की ये आयत आप समझ लो, अल्लाह ताला ने कहा शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइकतु व उलुल इल्म काइमन बिल क़िस्त। तौहीद की गवाही दी अल्लाह ताला ने, दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई तौहीद है। अल्लाह ने कहा शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह गवाही देता है कि उसके अलावा कोई और माबूद बरहक नहीं। सबसे पहला गवाह कौन? खुद अल्लाह ताला। फिर अल्लाह ने कहा वल मलाइका, अपने साथ अल्लाह ताला ने फरिश्तों को गवाह बनाया। और उसके बाद अल्लाह ने कहा व उलुल इल्म, अल्लाह के साथ और फरिश्तों के साथ उलमा गवाह। अल्लाह ताला ने दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई का गवाह अपने साथ फरिश्तों को और फरिश्तों के बाद उलमा को बनाया है। आज दुनिया की कितनी बड़ी नादानी होगी कि बेइल्म आदमी, कम इल्म आदमी दुनिया की शोबदाबाजियों, दुनिया की अय्यारियों मक्कारियों या दुनिया की जाहिर परस्ती का सहारा लेकर आलिम के मुमासिल बनने की कोशिश करे और बसा औकात आलिम से आगे बढ़ जाने की बात करे। इससे बड़ा धोखा कोई नहीं हो सकता। इसलिए भाइयों, उलमा का यह उठा लिया जाना कहीं अल्लाह ताला की तरफ से इन उलमा की ना कदरी की सजा तो नहीं है, कहीं इस नेमत का कमा हक़ हुआ अदा ना करने का नतीजा तो नहीं है। इसका मुहासबा हम और आपको करना चाहिए। भाइयों, मैं ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहता, जो बुनियादी पैगाम आपको देना चाहता हूं वो ये कि हम और आप अपनी जिंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के जो भी नेमतें अल्लाह ने दी हैं, मैंने मुख्तसरन आपके सामने गिनाया कि क्या क्या नेमतें अल्लाह ने दी हैं, हर नेमत को पहचान कर उसका हक अदा करो। और खास तौर पर ये जो उलमा की नेमत अल्लाह ने दी है बहुत बड़ी नेमत है। आप में से जो बुजुर्ग हैं या आपके घरों में बुजुर्ग हैं तो उनसे पूछिए, आज से तकरीबन 20-25 साल पहले यह सूरत हाल थी, शहर में एक दो आलिम हुआ करते थे बड़ी मुश्किल से। आज अल्लाह ताला ने उलमा आपके दरमियान रखे, आपके घरों में रखे हैं, तो फिर इन उलमा की ना कदरी करने वाले हरगिज हरगिज ना बने। उनको उनका मुकाम दे, उनको उनका मुकाम देकर उनसे फायदा उठाने की कोशिश करे। सुभान अल्लाह, हजरत अय्यूब सख्तियानी रहमतुल्लाह अलैह, अय्यूब सख्तियानी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे अहले सुन्नत में से, यानी सुन्नत पर चलने वाले लोगों में से, बिदअतियों में से नहीं, सुन्नत पर चलने वाले लोगों में से अगर किसी एक आदमी की वफात की भी मुझे खबर मिलती है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे मेरे जिस्म का एक हिस्सा कट गया हो। एक आम इंसान, एक सुन्नत पे चलने वाले इंसान की मौत इतना बड़ा हादिसा है, तो लोगों को सुन्नत पे चलाने वाले उलमा, बल्कि उलमा की सरपरस्ती करने वाले उलमा इस दुनिया से रुखसत हों तो उनसे उनकी वफात की खबर कितना बड़ा हादिसा, कितनी बड़ी नेमत से महरूमी है, हम और आप अंदाजा लगा सकते हैं। हाजिन गिरामी, गुजारिश बस इस बात की है कि अल्लाह की हर नेमत को पहचानो, बिलखसूस इस दौर के अंदर यह बड़ा फितना है कि उलमा के तई ठट्टा मजाक, जोक्स, कमेंट्स, उलमा के मजाक, उन पे तंज, उन पे जुमले कसना सब होता है, और उलमा की बुनियादी जरूरतें पूरी करके उनको दीन की खिदमत के लिए फारिग करने, बेनियाज करने की फिक्र भी नहीं होती। इससे उलमा का दुनिया का जाहिरी नुकसान होगा लेकिन उम्मत का दीन व ईमान का नुकसान होगा, यह मसला हमको समझना चाहिए। हाजिन गिरामी, अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को जो कुछ हम कहते सुनते हैं, कहने और सुनने से ज्यादा समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला की नेमतों को पहचानने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमसे नाराज हो तो हमें माफ फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारे गुनाहों की सजा नेमतों की से महरूमी की शक्ल में न दे। अल्लाह ताला हमारे दीन की हिफाजत फरमाए, दीन को सिखाने वाले उलमा की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला इस वबा से नजात अता फरमाए। जो उलमा, जो भी मुसलमान, चाहे वो एक आम मुसलमान हो, इस वबा में मुबतला होकर वफात पाए, अल्लाह ताला इसको उनके गुनाहों का कफारा बना दे, सबको जन्नत नसीब फरमाए, जो लोग बाकी हैं उनकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ, नेकी की तौफीक के साथ लंबी उम्र अता फरमाए, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।